पार्क के किनारे एक विलो का पेड़ था। उसकी शाखाएं पानी में उंगलियों की तरह बह रही थी। यहीं पर उनकी मुलाकात हुई फिन और एलारा की। वो जिसकी आंखों में अनंत आकाश समाया था और वो जिसकी हंसी किसी भी तूफान के बादल को भगा सकती थी। 7 साल के थे, शायद 8, जादू पर विश्वास करने के लिए काफी छोटे और एक दूसरे में उसे ढूंढने के लिए काफी बड़े। उनके दिन बचपन की छोटी छोटी खुशियों से भरे होते थे। गिरी हुई शाखाओं से किले बनाना, चिपचिपी मिठाइयां बांटना, ऐसी कहानियां गढ़ना जो उनकी कल्पनाओं की सीमा तक फैली होती थी। फिन, जो हमेशा एक एडवेंचरर होता था, उनके एक्सपीडिशंस का नेतृत्व करता था, जबकि एलारा, जिसका दिमाग फसाने नुमा कहानियों से भरा होता था, उनके हर कदम में जादू बुनती थी। वो अविभाज्य थे, एक ही सिक्के के 2 पहलू। उनकी हंसी पार्क में गूंजती थी, जोश से भरी एक सिम्फनी जो किसी भी अकेलेपन, किसी भी डर को दूर भगाती थी। विलो के पेड़ की निगरानी में उनकी दोस्ती एक नाजुक फूल की तरह खिली, एक ऐसी दुनिया में जो कभी कभी बहुत बड़ी, बहुत शोरगुल वाली लगती थी। जैसे जैसे साल गुजरते गए, उनका बंधन और गहरा होता गया। विलो का पेड़ उनका सैंक्चुअरी बन गया, एक ऐसी जगह जहां वे दुनिया का बोझ उतारकर बस खुद हो सकते थे। वे एक दूसरे पर भरोसा करते थे, धीमी आवाज में सीक्रेट्स शेयर करते थे। उनके डर और सपने फुसफुसाते हुए शब्दों के पंखों पर उड़ान भरते थे। फिन दूर देशों की खोज करने, अनजान इलाकों का पता लगाने और छिपे हुए अजूबों को उजागर करने के सपने देखता था। एलारा दुनिया की खूबसूरती को शब्दों में कैद करने, अपने गद्य से तस्वीरें बनाने और दुनिया पर अपनी छाप छोड़ने की ख्वाहिश रखती थी। एक बार में एक कहानी। वे एक दूसरे का हौसला बढ़ाते थे। उनके सपने उनके प्यारे विलो के पेड़ की शाखाओं की तरह आपस में गुंथे हुए थे। उनके सैंक्चुअरी के बाहर की दुनिया और जटिल होती गई, किशोरावस्था के भ्रम और अनिश्चितता से भर गई। फिर भी उनकी दोस्ती एक स्थिर, तूफानों के बीच उनका मार्गदर्शन करने वाली रोशनी की किरण बनी रही। उन्होंने हर चुनौती का सामना एक साथ किया। उनकी हंसी सालों तक गूंजती रही, उनके बंधन की स्थायी शक्ति का प्रमाण। परछाइयां लंबी होती गईं, हंसी थोड़ी धीमी होती गई क्योंकि फिन पर एक अंधेरा छा गया। एक बेरहम बीमारी ने उसे जकड़ लिया। उसकी ताकत, उसकी सांसें, उसके सपने सब छीन लिए। फिर भी जब उसकी दुनिया सिमट रही थी, तब भी एलारा का प्यार स्थिर रहा। वो उसकी चट्टान थी, तूफान में उसका लंगर। वो उसके बिस्तर के पास बैठकर उसे कहानियां पढ़ती थी। उसकी आवाज उसकी थकी हुई आत्मा पर एक सुखदायक मरहम का काम करती थी। वो उसका हाथ पकड़े रहती थी। जहां शब्द नाकाफी पड़ जाते, वहां उसका स्पर्श बहुत कुछ कह जाता। और उसकी आंखों में उसे एक और दिन, एक और सूर्योदय, एक और अनमोल पल का सामना करने की ताकत मिली। उनकी हंसी शायद फीकी पड़ गई होगी, मशीनों की बीप और धीमी फुसफुसाहट ने उसकी जगह ले ली होगी, लेकिन उनका बंधन पहले से कहीं ज्यादा मजबूत बना रहा। अकल्पनीय दर्द के बावजूद उनका प्यार और भी तेज चमकता रहा, मानवीय भावना की स्थायी शक्ति का प्रमाण। फिन की लड़ाई साहस से भरी थी, लेकिन सबसे बहादुर दिल भी थक जाते हैं। वो शांति से चला गया। एलारा उसके साथ थी। उसके होठों पर उसका नाम एक फुसफुसाहट की तरह था। दुनिया खाली लग रही थी, सन्नाटा बहरा कर देने वाला था। विलो का पेड़ पहरेदार की तरह खड़ा था, उसकी शाखाएं हवा में लहरा रही थीं। नुकसान की एक शोकाकुल सिम्फनी। एलारा अपने हेवन लौट आई। उसका दिल गम से भारी था। वो लगभग पत्तों के बीच फिन की हंसी की गूंज सुन सकती थी। हवा के कोमल स्पर्श में उसकी उपस्थिति महसूस कर सकती थी। उसने अपनी आंखें बंद कर ली। आंसू उसके गालों पर बह रहे थे और उसे याद आया, वो उसे अपने साथ रखेगी। वो जानती थी, हवा की फुसफुसाहट में, पत्तों की सरसराहट में, अपनी त्वचा पर सूरज की गर्मी में। उनकी दोस्ती, उनका प्यार हमेशा के लिए उसका हिस्सा रहेगा। उसके दिल में एक विरासत की तरह, एक याद दिलाता है कि हार में भी खूबसूरती है और दुख में विकास है। और वो सपने देखती रहेगी अपने लिए और फिन के लिए। विलो के पेड़ की निगरानी में
उनका विलो का पेड़ एक ऐसे प्यार का प्रतीक जो मौत से भी आगे निकल गया।